शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमां माद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभेदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्. सावरा है बावरा धोती कुर्ता पहन के घूमे दिल्ली हो या आगरा दिल्ली वाले झुमके पे जिया ललचाए कमर लचकाए तो लको गिर जाए दिल्ली वाले झुमके पे जिया ललचाए कमर लचकाए तो लको गिर जाए मटके छटके मारे हैं तू आज शोला तो हम भी कुंवारे हैं तू आसमां पे है तो चांद तारे हैं हम मटके छटके मारे हैं तू आज शोला तो हम भी कुंवारे हैं तू आसमां पे है तो चांद तारे हैं हम चाहे दम निकल जाए दम है कसम तेरी कसम तुझे आज छोड़ेंगे ना हम तेरा बड़ा तेरा बड़ा हमारा बड़ी का हमारा यारा देखो ना हमारे मुंह से करारे निकले हाय शरारा तेरा ये नजारा लगे हमें कितना सतरंगी तेरा बड़ा चर्चा तेरा किस्सा अतरंगी चाहे दम निकले ये दम है कसम तेरी कसम तुझे आज छोड़ेंगे ना
हाल वे मैनू कदे तले जे कर तू शॉपिंग माल वे मेरे नाल दियां सब पार्लर सजदियां रहदियां हाय हाईलाइट करा दे मेरे काले बाल वे कित्थों सजा तेरे लिए सारे सूट पुराने हाय पुराने मैनू लहंगा ले दे महंगा जा मर जाने इन्ने पैसे दस तू कित्थे लेके जाने मैनू लहंगा ले दे महंगा जा मर जाने इन्ने पैसे दस तू कित्थे लेके जाने तेरे मर जाने तेरे मर जाने सुन बे हवा ज्यादा शोर न कर मैं हूँ खड़ा इधर सुन बे हवा गिरने से मुझे लगता नहीं है डर तुम मेरे मन की है मन थोड़ा संगी है जिद पे आया है क्या करूं तुम मेरे मन की है मन थोड़ा संगी है जो भी हो मैं तैयार हूँ I'm ready to move ब्राउन ब्राउन स्किन तेरी करती दीवाना है मेरे लिए मुंडे ने छटिया जमाना है ब्राउन ब्राउन स्किन तेरी करती दीवाना है तेरे लिए मुंडे ने छटिया जमाना है मेरे से शर्ता ला के रोज किन्नी ने हारी हाथी है नशा तेरा नहीं हाई रे तेरे गपरू मारे हाई मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे निशाने हूँ मैं मारती खुद ज्यादा तो उम्मीद मत रख सोने ज्यादा तो उम्मीद मत रख सोने मेरा लेवल नहीं मेरे यार वर्गा मेरे अनुसूली उते टंगी रख दे मेरा नखरा की गल वार वर्गा मेरे अनुसूली उते टंगी रख दे मेरा नखरा की गल वार वर्गा So we'll start from Sakshi. Where Sakshi is? Sakshi, come first. And the next one, Prakram, Hardik, Karthik and Lalit. So Sakshi got really good smile, so that's why we give her a tag name $1 million Smile. So please just clap for Sakshi, everyone. So next one is Prakram, and Prakram, for somewhere I feels like he's a very gutsy person. So for him, it's Mr. Proud Lion. Moving next, Hardik. So whenever I see Hardik, it's he actually looked like a fashion plate to me, very dashing, very handsome. So for me, he's a fashion plate, or I can say a modern tadka. Sorry, Hardik, you have to manage. We doesn't have the pen. Okay, the next one, Karthik. So Karthik always explore the things he just want to know. So that's why Mr. I Know More. Clap for him, please. Next one is Lalit.
Whenever I see Lalit, I suddenly got a image of Tarzan in my mind. So for him, it's Tarzan or the metal head. So everyone, just give him a big round of applause. So thank you so much, everyone. Sorry, ma'am, please take over. So let's call upon Navya on stage for her performance. झूले तू तो होती तबाही पानी से ज्यादा प्यासे तेरी हालत क्या कर दी तूने मेरी आगे वाले मुझको बाहों में सांसें निकल न जाए मेरी दिल डूबता मेरी मैं डूबता मेरी आँखों में तेरी दिल में डूबता बाकी कुछ न दिखता दिखाई सुस्ती जब तूने गिराई देखे तू तो हो जाऊं पागल झूले तू तो होगी तबाही आँखों में कैसी कसक है मुझको बस तेरी सनक है बरपाने भी देते गवाही झूले तू तो होगी तबाही तू जान गली मर जानी मेरा हाल दुखी कर जानी मेरा दुनिया में तार दिख दे मैंने चेहरा तेरा दिखदा दिल दिया तलटी मेरी जा तू जाने कब बन गई मेरी जा तू कुछ दिन सारे जब नाम मेरा मैं नाम तेरा रसदा नचदी तो हो मेरे साथ नी तू ही मेरी चन्न वाली रात नी लगदी तू सोनी मेरे साथ ही आजा मीठी मीठी गल करिए गोरिए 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 आए ने दिल मेरा गोरिए चोरिए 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 गोरिए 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 आए ने दिल मेरा गोरिए चोरिए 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 आए ने दिल मेरा चोरिए न पास थी तो आती ढंग से सांस नहीं चिड़चिड़ा सा रहता हूँ मैं लगता कुछ भी खास नहीं जब से मरने लगे हैं तुझ पे बचने की कोई आस नहीं मेरी ओ जिंदगी में आई जब से वाइब ही बदल गई घूमता था मैं हमारा लाइफ सी संभल गई दुनिया मेरी डार्क सी में लाइट सी एक जल गई है बातों में घुसा गया मेरी रातों में दिल घुसा गया प्यार कहते जिसको फाइनली वो होसा गया फाइनली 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 आना पहले से शायद समझ में कुछ न आए बोलो न क्या किया जाए आंखों से नींद है गायब खुश मैं इतना क्यों तुझको तो विचों में क्यों जाने क्या हुआ मुझे तेरे प्यार में चमकू जैसे जुगनू So we'll start with Gunjan. Next is Chahal. Next one Dhara. Aditi. Check this up, please. Raksha. Anya.
So the next one is Navya. ਜਦੋਂ ਟੁੱਟੂਗਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਲਾਰੇ ਨੀ ਤੂੰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟੂਗਾ ਤਾਂ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਾਂਭੀ ਫਿਰਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਮੁਟਿਆਰੇ 12 ਸਾਲ ਗੁੱਜੀਆਂ ਚੜਾਈਆਂ ਛੱਡੇ ਤਖਤ ਹਜ਼ਾਰੇ ਹਰ ਸਾਲ ਨਾਲ ਯਾਦ ਤੈਨੂੰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵਾਂਗ ਕਰੂਗਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਲਾਰੇ ਨੀ ਤੂੰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟੂਗਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਲਾਰੇ ਨੀ ਤੂੰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟੂਗਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਲਾਰੇ ਨੀ ਤੂੰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟੂਗਾ तेरी आंखों के मत वाले काजल को मेरा सलाम जुल्फों के काले काले बादल को मेरा सलाम तेरी आंखों के मत वाले काजल को मेरा सलाम जुल्फों के काले काले बादल को मेरा सलाम घायल कर दे मुझे यार तेरी पायल की झनकार सोनी सोनी तेरी सोनी है अदा को सलाम सलाम इश्क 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 सलाम इश्क सलाम इश्क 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 सलाम इश्क So for Neha, we have decided the tag name AK-47 because she generally doesn't speak, but when she speaks, she's damn good. Please give her a huge round of applause, guys. Pinky man, Pinky man. Next one is Ritesh. And for him, the tag is Born Fighter. See, it doesn't matter what you are facing in your life. The only thing which matters is your hard work. And Ritesh is a great example of it. So please give him a huge round of applause. Next one, Yahsasvi. She looks like a queen, so that's why it's a Halloween queen. Now it's time for the blessing cards to the students. Thank you. Okay. First of all, Pranav. Priyanka. Next, Ritika. Neha. Vijay, please. Bhumika. So for Gitika, the tag is silence, and the other we can say is quietude, because she's a bit quiet and she's too cute. Next, Pragati. Pragati. For Pragati, it's candy floss. And now, last but not the least, Ankit. And he's really clever. So for him, it's clever toy. We also have some blessing cards. Okay, so Yuvraj. Next. Tanmay, come first. Pulkit. Dharamveer and Rajveer. Dharamveer and Rajveer, you also have to stay after this on the stage. Deepak.
And Shrikant, you also has to stay. Jatin, it's a huge pleasure. Rahul. Yes. सेकंड का आंसर बताना। सेकंड का आंसर क्या है? When there is only one smart girl in a class.
रिजल्ट के अनुसार आप सभी पास हो चुके हैं। आज मैं ऊपर आसमान नीचे, आज मैं आगे ज़माना है पीछे, आज मैं ऊपर आसमान नीचे। Respected sir, please come on stage. On the photograph, they have quoted something. It's like, you make school feel like home. It wasn't my favorite place until I met you. Thanks for being so cool. Thank you, children. Thank you very much. कसके जूता कसके बेल्ट खोस के अंदर अपनी शर्ट मंजिल को चली सवारी कंधों पे जिम्मेदारी हाथ में फाइल मन में दम मीलों मील चलेंगे हम हर मुश्किल से टकराएंगे टस से मस ना होंगे हम दुनिया का नारा चले रहो मंजिल का इशारा चले रहो ये सोते भी है टेंशन आगे रहने की है टेंशन मेहनत इनको प्यारी है एकदम आज्ञाकारी है दुनिया का नारा चले रहो मंजिल का इशारा चले रहो। अरे क्या हुआ, इतनी टेंशन में क्यों है? एग्जाम्स आ रहे हैं यार। हाँ तो इस बार भी टॉप करना है, 98% तो लाने ही है, फिर ये शहर की टॉप की कॉलेज में एडमिशन भी हो जाएगा और आगे की पूरी प्लानिंग सेट है। अरे डोंट वरी, एग्जाम्स भी अच्छे जाएंगे और हम टॉप भी कर लेंगे। थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। एग्जाम्स के डिप्रेशन में कोई लाइफ जीना भूल जाता है क्या? मेहनत दिल लगा के की है ना, तो उसका नतीजा भी अच्छा ही होगा। बस दिल पे हाथ रखो और बोलो ऑल इज वेल, ऑल इज वेल। जब लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल ऑटो को करके गोल ऑटो को करके गोल सीटी बजा के बोल लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल ऑटो को करके गोल ऑटो को करके गोल सीटी बजा के बोल मुर्गी का जोड़े अंडे का क्या होगा हर लाइफ में किया तबे पे फ्राई होगा कोई न जाने अपना फ्यूचर क्या होगा होठ घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया बोल भैया के बोल भैया अरे भैया अरे चाचू अरे भैया आज रिजल्ट का दिन था, सब बच्चे अच्छे नंबर से पास हो गए थे, सभी बच्चे खुश भी थे, पर रिया बहुत ज्यादा ही अपसेट थी क्योंकि उसे अपने टारगेट जितने मार्क्स नहीं मिल पाए। 98 की जगह 96 मिले। शायद वो अपने टॉप के कॉलेज में नहीं जा पाई, शायद उसने जितने गोल सोचे थे वो अचीव नहीं कर पाई। यही सब सोच अब उसके दिमाग में डिप्रेशन का रूप ले रही थी। सॉरी मम्मी पापा, सॉरी बंटी एंड ऑल माय फ्रेंड्स, सॉरी बट मैं अपना बेस्ट नहीं दे पाई। आई नो सबको मुझसे बहुत उम्मीद थी कि मैं 98% लेकर आऊंगी, जैसे सबको चाहिए था ना, वो टॉपर ऑफ द टाउन एंड टॉप की कॉलेज, वो सब मैं अचीव नहीं कर पाई। मुझ में अब सबको फेस करने की हिम्मत नहीं है। इस दुनिया में ना तो कुछ मुश्किल होता है ना ही आसान होता है, सारा खेल मानने का है। जो मानता है कि उसके लिए मुश्किल है तो उसके लिए मुश्किल है, और जो मान लेता है कि मेरे लिए आसान है तो उसके लिए सब आसान है। तेरी रफ्तार हो रुके से भी तू ना रुके, हासिल
गुर्बत की भी नजरें उठे आशाएं ज्यादा ना ध्यान मेरी हाँ पंजे बाजी कीदा कीदा हूँ वरना हो गए ध्यान तेरे शहर जट बैठे बात पूछने मुझे दी डिग्री अभी तो साया पे चल रहे तेरे चेक पास तू यारा पीछे पर तो ना छपी साल दी कहानी बड़ी तेरे करके जीना भोली मैनू सब पता है किथे किथे हो जाते हो गए आए मेरे पीछे जिन्हें बन रोमियो मुड़ के ना मिले चंडीगढ़ मैप सी होठों पे जैसी है गुदगुदी कर रही है अल्लाह मचा रही है पागल सी ख्वाहिशें खुशियों की मिली है वजह कुछ है जुनून सा कुछ पागलपन है सब बातें करता ये बुद्धू सा मन है कुछ है जुनून सा कुछ पागलपन है सब बातें करता ये
हाथ पड़ के नचे मेरा यो संगतीना और आगे कैरन कर दी गल मन दीना हाथ पड़ के नचे मेरा यो संगतीना और आगे कैरन कर दी गल मन दीना मैं मुंडा सीधा सादा मैनू लभदा नी हल तैनू हैंडल करा मैं मेरे बस दी गल मैं कुड़ी बैस कर दिए हल्ला नच नच तू लब सारा कर पानी चला she move like baby, I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna eat it. I know the things that you like. O chanati kudi, o chanati kudi, o chanati kudi. Bandra di bhad, sar tenu bijli bijli kehd. Jide utte girdi, bachda bhi kakh nahi. Taare bhi dar ke Cinderella, o Cinderella. नचाया आज काला कंजर पाया तेरा सारा ही पीछे लाया तेरा सारा ही पीछे लाया तेरे तक की गोरिये नैन चलती कुड़ी बंदरा दी भैन सर तेनू बिजली बिजली कह जिदे उत्ते गिरदी बचदा भी कख नहीं तारे भी डर के नैन सिंड्रेला फैशन में लड़ती बोली में घोली मीठी इलायची हिले उठी फौरन रिटर्न नखरा बातें बड़ी है बिगला पिया पे एटीट्यूड वखरा झूमे ऐसे ना रोकी जाए जब तो नचे बेबी सच धज लगती है खाए तो नचे बेबी सच धज लगती है खाए जब तो नचे बेबी सच धज लगती है खाए जब तो नचे बेबी सच धज लगती है खाए That's the way तेरे माथे झूमर दमके तेरे कानों वाली चमके है रे तेरे हाथों कंगना खनके तेरे पैरों पायल छनके है रे नैनों से बोले रब्बा रब्बा में डोले रब्बा रब्बा अमृत खोले रब्बा रब्बा तू सोनिया जिंदगी में सोनी सोनी तूने आंखों से आंखें लड़ाई जो मैंने खींच तेरी पकड़ी कलाई तो दिल मेरा मस्त हो गया आंखों से कहीं मस्त हो
सोनी तेरी मेरे वाल हुण तकदी नहीं मेरे कोल ते आ जरा हंस के दिखा जैसे आना करनी अजकल लतवा दा पहला लगे ते पराठा नहीं तो दूरों दूरों नहीं तो दूरों दूरों नहीं तो दूरों दूरों तकदा रही मैं और कोई लब लूं तुझा अजकल लतवा दा पहला लगे ते पराठा नहीं तो दूरों दूरों नहीं तो दूरों दूरों नहीं तो दूरों दूरों तकदा रही मैं और कोई लब लूं तुझा मेरा दिल मोया सितारी है तुरदा जाने इसनू की होया ना पता तेरी गलती है किसे दी नहीं सुनदा जाने इसनू होया की पता दिल तेरे अगे पीछे नेड़े गेड़े मारदा फिरा अखां उत्ते हारदा नी कुड़िए हाय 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 समझ नहीं आंदी है सोनिए हाय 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 समझ नहीं आंदी है दिल तेरे अगे पीछे नेड़े गेड़े मारदा फिरा खुला है क्यों तेरी अखां उत्ते हारदा नी कुड़िए हाय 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 समझ नहीं आंदी है सोनिए हाय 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 समझ नहीं आंदी Finally, रहा ना पहले से शायद समझ में कुछ न आए बोलो ना क्या किया जाए अब आंखों से नींदें हैं गायब खुश हूँ मैं इतना क्यों तुझको तो बच्चों में क्यों जाने क्या हुआ मुझे तेरे प्यार में चमकू जैसे जुगनू शेप में हैप्पीनेस रहने लगी मेरी जेब में नशीलियां बलारी अखा बैठ के नशीलियां बलारी अखा बैठ के ऐसा मुझे हाथ चढ़ गया पता नहीं तेरे पता नहीं सितारा वाले चपट्टा तेरा नशीलियां बलारी अखा बैठ के